person authorized Pegasus. As we all know, Pegasus cannot be bought by a private individual. It has to be bought by a government. It is a weapon. So our first question was, who authorized Pegasus? Our second question was, who are the victims of Pegasus? Who was it used against? Because there is a list of people, including politicians, opposition leaders, BJP members, Supreme Court people. So there's a Chief Justice of India, there's a list of people. So we asked, who are these people that have been attacked? And the final thing was, and I think this is a very important thing, did any other country have access to information of our people? Were they privy? Was this data kept with them? And we didn't get any answer. In fact, no reply was given to us. Pegasus is an attempt to crush Indian democracy. It's an attempt to make sure that the vibrancy of the democracy, the conversation that takes place in a democracy, are crushed and people are controlled. So it's a big step that the Supreme Court has said that they're going to look into this matter. I'm confident that we will get the truth out of this. So if you have any questions, Hindi, sorry. पार्लियामेंट के सेशन में हमने पेगासस का मुद्दा उठाया था. पेगासस देश पर, देश के इंस्टीट्यूशंस पर एक आक्रमण है, अटैक है. और हमने तीन सवाल पूछे थे. पेगासस को किसने खरीदा? क्योंकि पेगासस को कोई प्राइवेट पार्टी, इंडिविजुअल नहीं खरीद सकता है. पेगासस को सरकार ही खरीद सकती है, ये एक हथियार है. और हमने पूछा था, सरकार में ऑथराइजेशन किसने दी, साइन ऑफ किसने किया? दूसरा हमारा सवाल था कि पेगासस किन किन लोगों पर डाला गया था, किन लोगों की टैपिंग की गई थी, किन किन के फोन्स इन्फेक्ट किए गए थे. क्योंकि एक लिस्ट है जिसमें चीफ जस्टिस का नाम है, सीईसी का नाम है, ऑपोजिशन के नेताओं का नाम है, बीजेपी के मंत्रियों का, एमपीज का नाम है, बहुत सारे एक्टिविस्ट का नाम है. तो हमने पूछा, ये किन लोगों पर यूटिलाइज किया गया था? और आखिरी सवाल, जो बहुत जरूरी सवाल है, क्या पेगासस का डेटा किसी और देश के पास भी था या सिर्फ हिंदुस्तान की सरकार के पास? जवाब नहीं मिला. हमने पार्लियामेंट रोका, जॉइंटली विपक्ष मिलकर एक साथ खड़ा हुआ और हमने पार्लियामेंट को रोका. उस समय आपने भी कहा कि देखिए, सरकार पार्लियामेंट चला रही है, कांग्रेस पार्टी विपक्ष क्यों रोक रहे हैं? हमने इसलिए रोका क्योंकि ये हमारे देश पर आक्रमण है, हमारे लोकतंत्र पर आक्रमण है, और हमारी जो वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है उसको नष्ट करने का अटेम्प्ट है. अब आपके कोई सवाल हो तो पूछिए. Start with you, PTI. Ramji, now that the Congress stand has been vindicated by the Supreme Court in ordering an inquiry, what would be your next step, you know, in taking this issue further to the people of the country? Well, of course, this is now going to be looked at by the court. But as I said, central institutions of this country were attacked by Pegasus. We all know that that's not the only attack that is taking place. There are many different ways in which the idea of India is being attacked. Pegasus is, of course, a particularly nasty and subversive way of doing it. It is a way basically to control the politics of the country, to frighten people, to blackmail them into not doing what they're supposed to do, right? Not allowing the democratic process to work. For us,
We are quite happy that the Supreme Court has accepted to look into this. There is the institution of Parliament where we will raise this again and we will try to have a debate in Parliament. I am pretty sure the BJP would not like that debate, so they will make sure that that debate is stalled, but we will try to hold that debate. And then we will tell the people of India that the idea of India is being attacked. Thank you, Siddharth from ANI. सर मेरा सवाल यही आपने कहा पार्लियामेंट में उठाएंगे इससे पहले जब आपने ये बात रखी थी तो कहा था कि जेपीसी भी होनी चाहिए एक कोर्ट की निगरानी में तो जांच जेपीसी भी होनी चाहिए तो जांच ही हो रही है जेपीसी के ऊपर प्लीज आप लोग नाउ इट इज इन द कोर्ट कोर्ट का मैटर है तो वो इंक्वायरी हो रही है बट हम चाहेंगे पार्लियामेंट में इसका डिस्कशन हो और देखिए ये पेगासस जो है ये या प्राइम मिनिस्टर ने ऑर्डर किया है या फिर होम मिनिस्टर ने ऑर्डर किया है ये कोई दूसरा व्यक्ति ऑर्डर नहीं कर सकता है और अगर प्रधानमंत्री ने हमारे ही देश पर किसी और देश से मिलकर आक्रमण किया है तो फिर इस पे प्रधानमंत्री की विरूप हमने हम सुनना चाहते हैं क्या उन्होंने किया है और अगर किया है तो क्यों किया है क्योंकि अगर हम लीगली देखें तो पेगासस इज इलीगल इट इज नॉट लीगल इन इंडिया टू डू स्नूपिंग यूजिंग पेगासस तो वी वुड लाइक टू नो व्हाई द प्राइम मिनिस्टर इज डूइंग एन इलीगल एक्ट ही इज नॉट अबव द नेशन ही इज नॉट अबव द इंस्टीट्यूशन वॉज दिस इंफॉर्मेशन दैट वॉज कमिंग जो ये पेगासस से जो डेटा मिल रहा था इसमें चीफ मिनिस्टर्स थे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स थे क्या ये जो डेटा आ रहा था ये क्या प्रधानमंत्री को मिल रहा था ये क्या होम मिनिस्टर को दिया जा रहा था ये हम जानना चाहते हैं क्योंकि अगर इलेक्शन कमीशन का जो फोन है जो टैप हो रहा है अगर उसका डेटा प्रधानमंत्री को जा रहा है अगर सीसी का डेटा ऑपोजिशन लीडर्स का डेटा प्रधानमंत्री को जाए दिस इज अ क्रिमिनल एक्ट देयर इज नो अदर वे ऑफ पुटिंग दिस सो वी विल फॉलो दैट आल्सो थैंक यू वन सेकंड लेट मी गो टू सुनील फर्स्ट एंड आई विल कम फॉर द सेकंड आवर सो यू वेरी करेक्टली जस्ट नाउ सेड दिस इज अ क्रिमिनल एक्ट एंड एंड आर यू यू आर पुटिंग योर ऑल योर एग्स नाउ ऑन द सुप्रीम कोर्ट कमिटी व्हाई यू वांट टू डिबेट आल्सो इन पार्लियामेंट आर यू श्योर यू विल बी happy with what is going to be the outcome because you know ultimately the truth has to come out and we have been all wanting this and everybody yourself have been saying that your phone has been tapped for the longest possible time so do you feel really justice will be coming at this time and this look, the court is going to look into this matter and I am no one to comment on the actions of the Supreme Court and what they choose to do I hope they will do their job and provide justice but this is a deeper problem right as I said if the prime minister of India was privy to this information I said one thing if you are using pegasus to find out about terrorism you're using pegasus to find out about national security that's a different issue there are questions even about that but that's a different issue but if the prime minister is using this as a personal tool meaning the data is arriving on the prime minister's desk then that's totally criminal right and we will follow that up we will make sure that is followed up thank you Raman from News 24 sir pegasus ke mudde par aapne kaha sarkar sorry governments have been dropped right governments have been dropped in Karnataka the government was dropped using pegasus sir aapne kaha ki pichle sansad ke sadasya सभी विपक्षी दलों ने इस मुद्दे को उठाया था पेगासस के मुद्दे पर संसद नहीं चल पाई थी आज सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कमेटी के गठन के बाद जो आपकी मांग थी आपको लगता है कि उस मांग को और ज्यादा बल मिला है अब सरकार पर एक दबाव बनेगा इस आधार पर कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही संज्ञान लिया है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी है कहीं ना कहीं जो बातें की जा रही है उसके अंदर तथ्य है आपको लगता है कि जो कमेटी की रिपोर्ट आएगी उस कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर जो उनका अंतिम फैसला होगा उसी को
नहीं मानेगी? नहीं, सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है तो मानेंगे क्यों नहीं। बट ये जो हमारे तीन चार सवाल है इसका जवाब चाहिए ना, इसका हमें जवाब चाहिए। ये ऑर्डर किसने किया, इसका डेटा किसको दिया जा रहा था और किस बेसिस पे ये ऑर्डर किया गया था। बट जरूर जरूर एक अच्छा सैम। थैंक यू सर। आज तक No, this issue is the opposite, right? This is an issue where the government of India is attacking the national security of the country, right? Our data, Indian data, data especially of senior people being handed to a foreign country is an attack on the national security of this country. So if it is in case, if it is true that this data is held outside India, data of our chief election commissioner, our opposition leaders, our chief minister is held outside India, then the government of India has attacked India itself. So there's no question of hiding behind national security. This is national security. They are attacking national security. Thank you, sir. Ashish. क्योंकि सर सुनील जी ने भी मेंशन किया कि आपने भी एक बार जिक्र किया था कि आपके भी फोन की टैपिंग हो रही है, अगर ये कमिटी आपको भी अप्रोच करना चाहे तो क्या आप कोऑपरेट करेंगे? दैट ऑफ कोर्स, आई मीन अगर अप्रोच करेंगे क्यों नहीं कोऑपरेट करेंगे, बट सरकार जवाब नहीं दे सकती बिकॉज द ट्रूथ इज इट्स एन इलीगल एक्शन एंड ओनली टू पीपल कैन हैव डन दैट एक्शन, थर्ड पर्सन कैन नॉट हैव डन दैट एक्शन। मिस्टर गडकरी कैन नॉट हैव टेकन दिस डिसीजन, राइट? Some other minister could not have taken it. The Prime Minister or the Home Minister has authorized this. My guess is they will not get an answer. It will be very difficult for the government to answer these questions. Thank you, Dubey ji. Sir, मेरा सवाल ये है कि Supreme Court ने बहुत clear कहा है कि बार-बार राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर सरकार को छूट नहीं दिया सकती है और सरकार को जिस रूप में report, detailed report Supreme Court के सामने देनी थी, सरकार ने नहीं दिया है। आखिर क्यों सरकार रिपोर्ट, डिटेल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में नहीं देना चाहती? और जैसे आपने कहा कि आपका भी फोन पेगासस में आया और कई मंत्रियों का, सांसदों का आया, आखिर क्यों सरकार ऐसा कर रही है? क्यों नहीं उसने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दी? मैंने अभी बोला कि इसका एक ही कारण हो सकता है कि सरकार ने कुछ ना कुछ इलीगल काम किया है, प्रधानमंत्री ने और या होम मिनिस्टर ने कुछ ना कुछ इलीगल काम किया है, इसका यही मतलब है। नहीं तो बिल्कुल क्लैरिटी क्लियरली आसानी से दे देना चाहिए था कि हाँ हमने या किया या नहीं किया, और अगर किया तो इसने किया। तो अगर वो जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो इसका कारण ये है कि कुछ ना कुछ छुपाया जा रहा है। थैंक यू। मुकेश कौशिक जी। I think now it is in the hands of the Supreme Court, so we have to respect that. If the Supreme Court is looking into it and then we say okay, now also we are going to look into it, I don't think that would be an appropriate response. I think now it is in the highest court in the country. Let's see what they do. Also, political bigwigs, that is not the point here. हिंदुस्तान के जो इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर है उसमें इलेक्शन कमीशन है, उसमें पार्लियामेंट है, उसमें चीफ मिनिस्टर्स हैं, ये जो हमारा लोकतांत्रिक ढांचा है इस पर ही आक्रमण है।
So this is not just a political matter. This is an existential matter for the country. ये जो आपको एक प्रकार से muted opposition दिख रही है, इसका ये कारण है। तो ये लोकतांत्रिक ढांचे पर आक्रमण है और ये एक दो लोगों ने मास्टरमाइंड किया है और ये हिंदुस्तान का जो हमारा 1947 से जो हमारा आइडिया है, आइडिया ऑफ इंडिया, कि ये देश डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक देश होगा जिसमें हमारे सिटीजन्स को प्रोटेक्शन मिलेगी, जिसमें हमारे मीडिया को प्रोटेक्शन मिलेगी, जिसमें हमारे सब लोगों को मतलब जिनकी जिसमें प्रिवेसी मिलेगी, उस पर ये आक्रमण है। और ये उस आक्रमण का एक तरीका है, अलग अलग तरीके भी हैं। जिस प्रकार से ईडी को यूज किया जा रहा है, जिस प्रकार से सीबीआई को यूज किया जा रहा है, जिस प्रकार से पार्लियामेंट में डिस्कशन अलाउ नहीं की जा रही है, ये सब एक सब अलग अलग तरीके हैं जो हिंदुस्तान का जो आइडिया है उसको नष्ट करने का, उसको खत्म करने का। मैम लास्ट क्वेश्चन। सर यू सेड दैट यू विल बी रेजिंग दिस इशू इन पार्लियामेंट अगेन, यू वांट अ डिस्कशन। इन द लास्ट सेशन वी सॉ द होल ऑपोजिशन यूनाइटेड, वुड यू आल्सो गेट इन टच विद ऑपोजिशन, अदर ऑपोजिशन? ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, यस। थैंक यू सो मच। थैंक यू। वेरी वेरी हैप्पी।